एलर्जेंट होते क्या है? जो चीज़ बॉडी पे एक्सपोज होने पे एलर्जी वाले पेशेंट्स को एलर्जी के सिम्टम्स आते हैं, वो चीज़ को या तो वो प्रोटीन को एलर्जेंट बोलते हैं। एलर्जेंट प्रोटीन मटेरियल होते हैं। इन जनरल 5 मेजर कैटेगरी में एलर्जेंट को डिवाइड किया जा सकता है। सबसे कॉमन और सबसे ज़्यादा एलर्जी होने का रीज़न होता है हाउस डस्ट माइट, यानी धूल में रहने वाली छोटी छोटी जंतु। और वो जो धूल में रहती है वो सब डस्ट रहती है, जैसे कि हाउस डस्ट, स्पाइडर डस्ट, राइस डस्ट, व्हीट डस्ट यानी ग्रेन डस्ट रहती है। तो ये होता है कैटेगरी 1।